चोर कौन सी गाड़ी चोरी करके भाग रहा है? चलो देखते हैं। मुझे तो लगता है चोर ये वाली गाड़ी को चोरी करके भाग रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख। इसका तो पापड़ बन गया।